अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज आपको ब्रुनाई के जंगलात में मौजूद एक इंतहाई दिलफरेब खूबसूरत इलाके की सैर करवाता हूँ। इस एरिए का नाम है लाबी। लाबी जो कैपिटल सिटी है बंदर श्री भगवान, वहाँ से तकरीबन 1.5 घंटे के फासले पर है। जंगलों के अंदर, जंगल के अंदर आप गाड़ी चलाते जाएंगे तो रास्ते में ये आता है। हम लोग भी लाबी जा रहे थे, लेकिन रास्ते में हमें ये एक बहुत ही खूबसूरत पार्क नज़र आया। इस पार्क का नाम है तमन रिक्रिएशनल पार्क। ये बहुत खूबसूरत बनाया हुआ है और बड़ी इसकी ग्रास कटिंग और वो पौधों की जो है ना शेप दी हुई है, और सफाई भी बहुत है। एक इंतहाई खूबसूरत ये जगह है और ताज़ा आबो हवा और नेचुरल खूबसूरती यहाँ पर मिलेगी। ये अक्सर लोगों की नज़रों से ओझल है ये इलाका सारा। इधर बहुत कम लोग आते हैं क्योंकि ये जंगल के अंदर, काफ़ी अंदर जाके ये सारा सीन्स आते हैं। तो यहाँ मैंने बहुत कम लोगों को आते हुए देखा इधर। ये देखें कितना खूबसूरत पौधा है, वाह माशाल्लाह। इस पार्क में हम थोड़ी देर रुके, उसके बाद फिर हम आगे गए अच्छी तरह इस पार्क को एक्सप्लोर करने के बाद। ये लें जी, ये हम पहुंच गए हैं लाबी। और बहुत ही यहाँ पर ग्रीन और खूबसूरत एरिया है ये ऊपर कुछ यहाँ नोटिस बोर्ड लगे हुए हैं, फॉरेस्ट रिक्रिएशन पार्क। उसके ऊपर कुछ हदायत लिखी हुई हैं पार्किंग के हवाले से, और यहाँ पर आपने अपनी चीज़ों की हिफाजत खुद करनी है और बच के रहना है। ये सारी इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं कि ये काम आपने यहाँ पर नहीं करने हैं और ये करने हैं। तो ये काफ़ी सारी सीढ़ियाँ नीचे उतर के जाती हैं। काफ़ी नीचे जाके झील के अंदर हम चले जाएंगे। वहाँ जो लकड़ी का एक ब्रिज बना हुआ है, उन्होंने पूरे झील में बनाया हुआ है, तो वो आपको दिखाते हैं। ये यहाँ पर कुछ यादगार है, उसकी थोड़ी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर लिखी हुई है। खूबसूरत है, ऐसे लकड़ी का डिज़ाइन दिया हुआ है इसको। तमन रिक्रिएशनल पार्क, ये इन्होंने अपनी लैंग्वेज में लिखा हुआ है। मेरी समझ में जो आया वो यही है कि तमन रिक्रिएशनल अतन पार्क यही है। काफ़ी सीढ़ियाँ बनाई हुई हैं, लकड़ी का डिज़ाइन दिया हुआ है इसका, और बहुत ही खूबसूरत और ग्रीन एरिया है। वो सामने पानी, ये देखें, ये काफ़ी सारी सीढ़ियाँ नीचे उतरती हैं।
यहाँ आप चलते जाएंगे, सीढ़ियाँ नीचे उतरते जाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा नीचे उतर के फिर आप वहाँ पहुँच जाएंगे। ये देखें जी, ये आ गया वो लकड़ी का ब्रिज। ये चारों तरफ इन्होंने फैलाया हुआ है झील के अंदर, जिस तरह मर्जी आप निकल जाएं इस ब्रिज के ऊपर चल के, लेकिन ब्रिज से नीचे नहीं उतरना और पानी के अंदर नहीं गिरना, वरना वहाँ क्रोकोडाइल बहुत ज़्यादा है पानी के अंदर। तो क्रोकोडाइल ने पकड़ लिया तो बस ये देखें, इस तरह के बोर्ड काफ़ी ज़्यादा इन्होंने यहाँ लगाए हुए हैं। जो चीज़ें, ये हॉर्नबिल है, जो जो परिंदे और जानवर यहाँ पर मौजूद हैं उनकी सारी डिटेल उन्होंने लिखी हुई है, हिस्ट्री भी साथ में। ये देखें, ये एक ज़बरदस्त किस्म की झील है, काफ़ी बड़ी है। और इसके अंदर क्रोकोडाइल भी काफ़ी ज़्यादा पाए जाते हैं। वो नीचे अगर पानी में कोई बंदा गिर जाएगा तो उसका बचना बहुत मुश्किल है। ये माउस टियर है, ये माउस की तरह की है। इसकी भी सारी हिस्ट्री दी हुई है उन्होंने कि कब और कहाँ कैसे ये यहाँ पर आई। वो आगे आप देख रहे हैं तीन वो जो झोंपड़ियाँ बनी हुई हैं, तीन आपको नज़र आ रही हैं, वो एंड पॉइंट हैं इसके। वहाँ से दरमियान से जाके ये दोनों तरफ राइट और लेफ़्ट मुड़ जाता है पुल, और एक सीधा जाता है तीन तरफ में। ये है स्ट्रेप्ड स्नेक हेड, इसकी भी डिटेल दी हुई है उन्होंने। झील काफ़ी गहरी है।
थैंक्स फॉर वॉचिंग। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, एंजॉय किया होगा आपने। मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर भी करें, ताकि इस तरह की मज़ीद और इससे अच्छी बेहतर मज़ीद वीडियोस वो देख सकें। थैंक यू, सी यू सून।